जी तो व्यूवर अब आप कोविड का जो सर्टिफिकेट है नादरा का वो बगैर लाइन लगे बगैर कहीं जाए आप अपने मोबाइल पे डाउनलोड कर सकते हैं रिसीव कर सकते हैं या अपने कंप्यूटर पर फिर उसका प्रिंट आउट निकाल के अपने पास सेव कर सकते हैं तो इसके लिए क्या करना है सबसे पहले ब्राउज़र पर जाइए गूगल सर्च बार में नंस टाइप कीजिए एन आई एम एस सर्च करेंगे तो आपके पास इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम ये आपकी जो वेबसाइट है यहाँ आप क्लिक कीजिए जी इसका हम डेस्कटॉप व्यू देखने के लिए जो थ्री डॉट्स हैं इस पर क्लिक करेंगे और ये डेस्कटॉप साइट व्यूज देख लेंगे हम जी आपको सर्टिफिकेट चाहिए हमें सर्टिफिकेट चाहिए करोना सर्टिफिकेट इस पर क्लिक करें पहले पे जी ये पहले बॉक्स में शनाख्ती कार्ड नंबर अगर आप अफगान हैं तो अफगान पी ओ आर नंबर डालना होगा आपको पहले में आप एन आई सी नंबर डालें पाकिस्तानी है तो और सेकेंड में आपको शनाखती कार्ड की डेट ऑफ एशंस डालनी होगी तारीख़ इजरा और फिर जो तीसरा बॉक्स है नीचे फोर प्लस टू जो लिखा हुआ है यहाँ पे कोई भी नंबर आ सकते हैं ये जो भी नंबर है आपने इसका जमा लिखना है जैसे फोर प्लस टू इज़ इक्वल टू सिक्स आप बॉक्स में लिख देंगे और देन तस्दीक के लिए उसको ओके okay करेंगे चलें यहाँ इनपुट करते हैं एन आई सी नंबर डेट ऑफ एशंस और फिर फोर प्लस टू इज इक्वल टू सिक्स और तस्दीक करें पर क्लिक करें अब यहाँ वो डोज जो आपने लगवाई थी उसकी डेट सेंटर और कौन सी वैक्सीन है वो इसकी आप तस्दीक करें जो आपको लगी है तस्दीक करें पर क्लिक करें अब यहाँ पासपोर्ट शनाख्ती कार्ड के मुताबिक जो नाम है वो लिखना है पासपोर्ट नंबर लिखना है कौमियत सिलेक्ट करनी है और उसके बाद तस्दीक करें पर क्लिक करना है अब फिर इसका अगला स्टेप क्रेडिट कार्ड ई सहूलत जारी रखें इसके थ्रू आपको पेमेंट करनी है ताकि आप अपना सर्टिफिकेट डाउनलोड कर सकें तो ये जो क्रेडिट कार्ड है ये आपका डेबिट कार्ड भी है आप डेबिट कार्ड भी यूज़ कर सकते हैं इसको सेलेक्ट करें और जारी रखें पे क्लिक करें इसके बाद ये फाइव स्टेप्स होंगे जिसमें पहला स्टेप ये कि टर्म एंड कंडीशन को आप चेक लगा के ओके okay करेंगे एक्सेप्ट करेंगे स्टेप टू में पेमेंट डिटेल है जिसमें कार्ड नंबर सिक्सटीन डिजिट्स जो होंगे वो फिर उसके बाद सिक्योरिटी कोड जो कार्ड के बैक साइड पर थ्री डिजिट का होगा फिर कार्ड पर जो एक्सपायरी मंथ एक्सपायरी ईयर फर्स्ट नेम लास्ट नेम ईमेल कंट्री सिटी पोस्टल कोड और स्ट्रीट ये सब करने के बाद अब कंफर्म एंड पे पे क्लिक करेंगे अब यहाँ एच बी एल मास्टर कार्ड सिक्योर कोड के थ्रू हमें ये ओ टी पी वन टाइम पिन भेजेगा एस एम एस के थ्रू या ई मेल के थ्रू और बहुत हम सेलेक्ट कर सकते हैं या हम एस एम एस सेलेक्ट करेंगे और बाद में सबमिट पर क्लिक करेंगे ताकि हमें एस एम एस भेज दें और फिर वो जो पिन कोड हमें मौसू होगा वो पिन कोड हम यहाँ इस बॉक्स में जहाँ लिखा हुआ है इंटर योर ओ टी पी यहाँ इस बॉक्स में फिल करने के बाद और फिर आई एक्सेप्ट चेक लगा के इसको सबमिट करेंगे ताकि ये प्रोसीड हो जाए पेमेंट अगर नेटवर्क इशू की वजह से आपको ओ टी पी ना मौसू हुआ तो ये रीसेंट ओ टी पी का ऑप्शन आ जाएगा आपके पास आप दोबारा भी इसको क्लिक करके भेज सकते हैं एस एम एस पिन कोड आ जाए इसको एंटर करें और फिर आई एक्सेप्ट चेक लगाएँ और सबमिट पर क्लिक करेंगे या फिर सक्सेसफुली ट्रांजेक्शन हो चुकी है कामयाबी से कंटिन्यू पे क्लिक करें जब आप कंटिन्यू करेंगे थोड़ी देर के लिए वाइट स्क्रीन आएगी तो परेशान नहीं होना आपने इसको रिफ़्रेश करना है और कंफर्म तो इसको कंटिन्यू कर दीजिएगा और ये देखिए ये स्टेप थ्री आ चुका है पेमेंट रिसीव तो और कंटिन्यू आप पेमेंट रिसीव का प्रिंट आउट भी ले सकते हैं लेकिन बेहतर यह है कि आप कंटिन्यू कर दें इसको स्टेप फोर है रिव्यू इंफॉर्मेशन करें ये ठीक है तो इंदराज करें और आगे बढ़ें स्टेप फाइव डाउनलोड सर्टिफिकेट सर्टिफिकेट डाउनलोड पर क्लिक करें आपका सर्टिफिकेट डाउनलोड हो जाएगा अब आप इसका प्रिंट आउट निकाल लें या व्हाट्सएप पर शेयर कर लें बेशक थैंक्स फॉर वाचिंग टेक केयर अल्लाह हाफिज़